अस्सलाम वालेकुम। आज हम वेंटिलेटर सेटिंग के बारे में पढ़ेंगे कि हमारे साथ जो ये फ्रीक्वेंसी है, टाइडल वॉल्यूम है, FiO2 है और पीप है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे कि ये हम क्यों चेंज करते हैं, कब कब चेंज करते हैं और ये हमारे साथ होती क्या चीज़ें। सबसे पहले हम जाते हैं फ्रीक्वेंसी की तरफ। फ्रीक्वेंसी हमारे साथ क्या है? फ्रीक्वेंसी इज़ दी रिस्पायरेटरी रेट, ठीक है, कि हमारे साथ रिस्पायरेटरी रेट जो है वो हमारे साथ हमारी फ्रीक्वेंसी होती है वेंटिलेटर में। अब यहाँ पर जो हमारे साथ फ्रीक्वेंसी है ये हमारे साथ क्या है? 10 है। मतलब हमारी जो रिस्पायरेटरी रेट होगी वो हमारे साथ 10 होगी। हमारे साथ नॉर्मली जो हम पेशेंट के लिए जो रिस्पायरेटरी रेट सेलेक्ट करते हैं, जो फ्रीक्वेंसी सेलेक्ट करते हैं, वो हमारे साथ 12 to 20 के दरमियान में होती है, ठीक है। हम 12 भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इधर से हम ये जो नॉब है इससे हम चेंज कर सकते हैं फ्रीक्वेंसी को, ठीक है। ज़्यादा भी कर सकते हैं और कम भी कर सकते हैं, लेकिन 12 to 20 जो है ये हमारे साथ स्केल होता है और इसी के दरमियान में हम रिस्पायरेटरी रेट रखते हैं। लेट सपोज हमारे साथ ऐसे कंडीशंस भी आते हैं जिसमें हमारे साथ हम इस रेट को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देते हैं, अप टू 24-25 तक ले जा सकते हैं। वो हमारे साथ फिर पेशेंट के कंडीशन पे डिपेंड करता है, उसके होमियोस्टेसिस पे डिपेंड करता है कि हमारे साथ पेशेंट अल्कलोसिस में है या एसिडोसिस में है। उसके मुताबिक पर हम इसमें चेंजेस करते हैं। लेकिन ज़्यादातर हम रिस्पायरेटरी रेट को तब छेड़ते हैं जब हमारे साथ कार्बन डाइऑक्साइड की वैल्यू क्या हो, डिस्टर्ब हो। हम उसी दौरान क्या करते हैं? रिस्पायरेटरी रेट को छेड़ते हैं। फिर उसके बाद हम आते हैं टाइडल वॉल्यूम की तरफ। टाइडल वॉल्यूम हमारे साथ वो वॉल्यूम होता है जो हमारे लंग्स में जो ऑक्सीजन की जो पर ब्रेथ हमारे साथ जो वॉल्यूम हमारे साथ इनहेल और एक्सहेल होती हैं, हमारे साथ वो टाइडल वॉल्यूम होता है हमारा। ये हम वेट के लिहाज से सिलेक्ट करते हैं एक पेशेंट के लिए, और हम पर केजी के लिहाज से 7 ml लेते हैं, ठीक है। 7 ml हमारे साथ क्या होता है, ये पर केजी के लिहाज से हम सिलेक्ट करते हैं और फिर वेट में क्या मल्टीप्लाई करके उसकी लिए टाइडल वॉल्यूम वो कैलकुलेट करते हैं। लेट सपोज हमारे साथ एक पेशेंट की वेट जो है वो हमारे साथ 50 kg है और उसके लिए हम टाइडल वॉल्यूम 10 हमारे साथ जो नॉर्मल वीडियो है वो हमारे साथ 7 to 10 है। हम लेट सपोज पर केजी 10 ले लेते हैं, 10 ml। हमारे साथ 50 kg के लिए जो टाइडल वॉल्यूम बनेगा वो हमारे साथ बनेगा 500 ml, ठीक है। हमारे साथ 500 ml उसका टाइडल वॉल्यूम होगा। फिर उसके बाद हमारे साथ आता है FiO2, जो फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन है, वो हमारे साथ हमारी क्या है? FiO2 है। और FiO2 हमारे साथ हमारी फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन है। ये जो है हमारे साथ जो नॉर्मली ऑक्सीजन जो प्रेजेंट होता है, अच्छा जी, ये जो हमारे साथ ऑक्सीजन की जो ये वैल्यू दी गई है 100%, ये हमारे साथ FiO2 है और इसको हम कुछ एब्रीवेट करते हैं, फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन, FiO2, ठीक है। हमारे साथ जो नॉर्मल फ्रैक्शन है ऑक्सीजन की एयर में वो हमारे साथ 21% है और इधर हम इसकी जो परसेंटेज है वो हम चेंज कर सकते हैं और हम पेशेंट को किसी भी परसेंट जो ऑक्सीजन है वो प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। हम पेशेंट की कंडीशन को देखते हुए ये FiO2 चेंज करते हैं। लेट सपोज हमारे पेशेंट जो अपने सेट्स हैं, जो सिचुएशन ऑफ ऑक्सीजन है वो हमारे साथ मेंटेन नहीं कर रहा, तो हम ये जो FiO2 है इसको बढ़ाते हैं। इसको हम इस नॉब से कम और बढ़ा सकते हैं, ठीक है। और फिर इधर ये एक्सेप्ट बटन दबा के हम वो रेट फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारे साथ डिपेंड करता है पेशेंट की सिचुएशन पे। अच्छा जी, ये जो हमारे साथ पीप है हम इसको कहते हैं पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर। हमारे साथ जो लंग्स की जो लंग्स को ये जो पीप होता है, ये हमारे साथ लंग्स में जो आखिर में जो अमाउंट ऑफ एयर रहता है हम उसको क्या कहते हैं? पीप कहते हैं, ठीक है। ये हमारे साथ नॉर्मली 5 to 8 सेंटीमीटर होती है, ठीक है। और ये जो होती है ये हमारे साथ लंग्स को कोलैप्शन से बचाती है। अगर ये हमारे साथ 5 to 8 हम नॉर्मली रखते हैं, ठीक है, अगर ये 5 से कम होती है तो हमारे लंग्स कोलैप्स होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। हम 5 to 8 के दरमियान में इसको चेंज करते रहते हैं। कभी कभार हम इसको बढ़ा भी देते हैं, लेकिन वो पेशेंट की कंडीशन को देखते हुए। आज हमने 4 चीज़ें डिस्कस की इवेंट में। एक हमने फ्रीक्वेंसी जो कि हमारे साथ रेस्पिरेटरी रेट है, दूसरा हमने टाइडल वॉल्यूम डिस्कस किया, तीसरा हमने फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन और चौथा वो हमारे साथ पीप था जो कि हमारे साथ क्या है? पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर, ठीक है। हमारे साथ हम ये सारी चीज़ें जो है वो बतदरीज डिस्कस करते रहेंगे। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द इसको सब्सक्राइब करें ताकि हमारी नई वीडियोज़ आप लोगों तक आते रहें। थैंक यू फॉर लिसनिंग। I hope you would like the video.